हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके लिए प्रोजेक्ट लेके आया हूँ रेन सेंसर, जो कि हमारी रेन को डिटेक्ट करेगा और हमें अलार्म जनरेट कर देगा। इस सर्किट के अंदर मैंने जो कंपोनेंट यूज कर रखे हैं उनमें यूज कर रखा है 555 IC है, और ये 555 IC इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर और 100 किलो ओम रजिस्टेंस, 4.7 किलो ओम रजिस्टेंस और 330 ओम रजिस्टेंस, और एक रेन सेंसर और एक बजर हमने इसमें यूज कर रखा। आइए अब मैं आपको इसकी वर्किंग दिखाता हूँ। जैसे ही हमारे सेंसर के ऊपर रेन ड्रॉप फॉल होते हैं, हमारा बजर साउंड प्रोड्यूस करना स्टार्ट हो जाएगा। और ये जब तक सेंस करता रहेगा तब तक हमारी सेंसर पे रेन ड्रॉप रहेगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।